हेलो गाइस, आज हमारे पास क्रिएटिव कंपनी का A300 होम थिएटर है। इसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। इसमें जब साउंड प्ले करते हैं तो कभी कभी साउंड कम होती है, कभी कभी बिल्कुल भाग जाती है। इससे पहले की वीडियो में हमने इसमें ब्लूटूथ पैनल लगाया था। आज हम इसमें साउंड की प्रॉब्लम को दूर करेंगे। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। और इसमें हम एक चीज़ और करेंगे। इसका जो एक स्पीकर होता है, एक तो अटैच होता है और निकल जाता है, एक इसमें लगा रहता है। उसको भी हम डिटैचेबल बनाएंगे, जिससे हम कभी भी हम स्पीकर को चेंज कर सकते हैं, नए स्पीकर भी लगा सकते हैं उसमें। इसमें एक 3.5 mm का ऑडियो जैक भी लगाएंगे, जिससे हम ऑक्स केबल के थ्रू आउटपुट और इनपुट दोनों ले सकते हैं, जिससे हम इससे दूसरे किसी होम थिएटर को कनेक्ट करके इसके साथ चला सकते हैं, या फिर इसको ऑक्स केबल के थ्रू मोबाइल से भी चला सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले इसको पीछे से खोलना पड़ेगा। इसको साइड में कर देते हैं। इसके पीछे के पेज खोलते हैं। हमने इसके चारों पेज खोल दिए हैं। अब इसको निकालते हैं बाहर। इसका ये वायर यहाँ से हटाकर बाहर निकालना पड़ेगा। इसको जूम करके दिखाते हैं। ये वाले वायर इस वाले स्पीकर से आ रहे हैं। इसको भी हम खोल के, ये वाला हमारा ऑक्स का वायर है। इसका अब हमारे पास कोई काम नहीं। इसको भी निकालेंगे, इसको भी निकालेंगे और इसकी जगह दूसरा वायर लगाएंगे, जो इसमें हमारा एक स्पीकर यहाँ लगेगा और एक ऐसा ही पोर्ट हम यहाँ पर लगाएंगे। उसके लिए हमें एक ये चाहिए। ये हमारे पास डबल में मिलता है। ये हमारे पास डबल में है। ये 4 वाला भी आता है और 6 वाला भी आता है। सिंगल में नहीं आता। हमें सिंगल चाहिए, तो हम इसको एक को कट कर लेंगे। और हमें इसके लिए एक ये चाहिए इसमें लगाने के लिए, और एक ऑक्स ऑडियो जैक चाहिए, इससे आउटपुट और इनपुट दोनों लेने के लिए। तो सबसे पहले हम इसके स्पीकर को खोलते हैं। इसमें जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है वो शायद इसकी वजह से आ रही है। हम इसको भी रिमूव कर देंगे, जिससे हमारी साउंड शायद दूर हो जाएगी। तो पहले इसको खोलते हैं। इसके 4 पेज खोल दिए हैं। अब इसको खोलते हैं। हम ये खोल कर बाहर निकालना पड़ेगा। सबसे पहले हम इसको निकाल देते हैं। ये खुल चुका है, अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। हमारे ऑक्स के इनपुट के वायर हैं। इसको हम निकाल देंगे बाहर, और इसको भी हम बाहर निकाल देंगे। यहाँ से सबको डिसोल्डरिंग कर देंगे। इसको यहाँ से बाहर निकाल देंगे।
और ये स्पीकर के वायर हम डायरेक्ट एक वायर लेके उसमें जोड़ देंगे। सबसे पहले हम इसमें यहाँ पर चेक करेंगे। उसके लिए हमें सबसे पहले इसमें पावर देनी पड़ेगी। हमने इसमें पावर कनेक्ट कर दी है और ये बल्ब जल चुका है। इस वॉल्यूम में क्योंकि स्विच का सिस्टम होता है, जब हम इसको निकाल देंगे तो स्विच का सिस्टम हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो हमें इसको डायरेक्ट चलाने के लिए यहाँ पर सोल्डिंग करके इसका जो ग्रीन वाला वायर है, ये स्विच का वायर है, इसको हमें ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा, जिससे हमारा बोर्ड डायरेक्ट चालू हो जाएगा और इसका काम हमारा ख़त्म हो जाएगा। इसके लिए हमें इसको चेक करना पड़ेगा कि इसे हमें कहाँ लगाना है। इसके लिए हमें सबसे पहले मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पर सेट करेंगे, इसको ऑफ पर रखेंगे और हम जो है एक पर इस पर लगाएंगे और एक ग्राउंड पर लगा कर देखेंगे। कहीं पर जहाँ पर भी ग्राउंड आ रहा होगा वहाँ पर ये जल जाएगा। ये देखिए, एक हमने ग्रीन पर स्विच वाले पर रखा है और एक यहाँ पर ग्राउंड पर रखा है। अभी इसकी साउंड आ रही है, इसको मतलब ये और ये ग्राउंड है, इसको हम इससे कनेक्ट कर देंगे तार से। सबसे पहले इस स्पीकर को इससे डिस्कनेक्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये डिसोल्डर करते हैं सबको, इन तार को निकालते हैं और इसमें दो वायर का एक वायर लगाएंगे जो इसमें यहाँ पर कनेक्टर के थ्रू कनेक्ट होगा और इसको भी यहाँ से निकाल देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको डिसोल्ड करके बाहर निकालते हैं। हमने ये सारे तार डिसोल्डरिंग करके इस पे से हटा के इसमें से निकाल दिए हैं, ये बाहर कर दिए हैं। अभी फ्री हो चुका है बॉक्स। अब हम इसमें दो तार इसमें से निकाल के यहाँ से और हम इसमें डायरेक्ट दो तार लगा देंगे स्पीकर के इनपुट में लग जाएंगे तार और इसको हम वैसे के वैसे ही लगा देंगे। इसका कोई काम नहीं रहेगा, डायरेक्ट चलेगा स्पीकर। अब हमें इसको यहाँ से डिसोल्डरिंग करके इसको पूरी तरीके से बाहर निकालना पड़ेगा। तो यहाँ से आउटपुट लेने के लिए स्पीकर का यहाँ हमें कनेक्टर लगाना पड़ेगा और यहाँ से हमें उसमें इनपुट देना पड़ेगा। तो पहले इसको डिसोल्डर करते हैं। अब हमने ये वाले सारे वायर डिसोल्ड कर दिए हैं। ये ब्लूटूथ के आउटपुट के वायर हैं। इन वाले तारों का कोई काम नहीं है। अब इसको हम यहाँ से निकाल देंगे। उससे पहले हम इसके ब्लूटूथ के द्वारा कनेक्शन कर देते हैं। ये तार लगा दिए हैं, ये सोल्डरिंग कर दिए हैं और ये स्विच का तार भी ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया है। अब ये बोर्ड डायरेक्ट चलेगा। अब जो है इसको निकालना है और यहाँ पर हमें इसको लगाना पड़ेगा। इसको हम काट लेंगे, सिंगल लगाएंगे हम। और हम इसको खोल के ये बोर्ड निकालते हैं और ये प्लेट हम निकालते हैं। फिर जब यहाँ पे ये कनेक्ट करेंगे
हमने इसको फिट कर दिया है। ये देखिए हमने यहाँ पर लगा दिया है। अब इसको हम ऐसे फिट करेंगे इसको इस तरह से। ये हमारा लग जाएगा। इसको तो लगा ही देना है बाद में, पहले हम इसको फिट करते हैं स्पीकर को। उसके लिए हमें ये तार चाहिए। इस तार को हम जो है यहाँ से इसको निकालेंगे। ये हमारा तार डल चुका है। अब इसको हम जो है यहाँ पर इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे और इसको इस तरीके से बंद कर देंगे। और इधर जो है इसको इस तरीके से सोल्डरिंग करके इसका कवर लगा देंगे और फिर हमारा स्पीकर तैयार हो जाएगा। इसको करते हैं।